दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन्फिनिक्स हॉट 40i मोबाइल का रिंगटोन वाला आवाज़ किस तरह तेज़ करेंगे। तो दोस्तों हमारे पास ये हॉट 40i मोबाइल है, इसका आवाज़ स्लो है। तो सबसे पहले आपने इसमें सेटिंग में जाके साउंड का आवाज़ जो वॉल्यूम है उसको तेज़ कर दो, रिंगटोन वाला। अगर उसको तेज़ करने के बाद भी इसका आवाज़ स्लो है तो आपने इस तरह करना है कि एक सुई ले ले और इसके नीचे चार्जिंग पोर्ट के साथ एक ये सुराख है। तो अक्सर इसमें गन वगैरह चला जाता है तो उस वजह से इसका आवाज़ स्लो होता है। तो सुई से आपने इसके जो सुराख है उस पे जो गन लगा होता है पहले उसको साफ़ करना है। अगर उससे भी तेज़ ना हो तो फिर इसमें थोड़े से सुराख करते, इसमें एक जाली होती है, सुराख करने से इसकी आवाज़ तेज़ हो जाती है। तो अभी मैं इसको साफ़ करता हूँ पहले, उसके बाद इसमें सुराख कर देता हूँ और आखिर में आपने इसको ब्रश से साफ़ करना है। तो जिस तरह इस वीडियो में बताया गया है बिल्कुल आपने इसी तरह साफ़ करना है इसको। और आखिर में आपने ब्रश अगर हो सके तो पेट्रोल से साफ़ कर दे, लेकिन पेट्रोल ज़्यादा लगाने से आपके स्क्रीन में पेट्रोल चले जाएंगे, उसमें फिर दाग नज़र आएंगे। तो साफ़ करने के बाद अभी उसका वॉल्यूम चेक कर दे तो आपका वॉल्यूम जो है कन्फर्म तेज़ हो जाएगा। अगर फिर भी ना हो तो फिर आपके स्पीकर में मसला है। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।